गाइस इसे चेक कर रहे हैं हम। तो गाइस ये इसका टापन वगैरह सब कुछ ठीक है। इसको जो मैग्नेट्रॉन ख़राब है, ये मैग्नेट्रॉन जो है ये सब ख़राब हो गया है। अच्छा तो गाइस हम इसको चेंज करेंगे। तो मिलते हैं तुमसे 2-4 दिन के बाद अगली वीडियो में। ठीक ठीक है गाइस, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक मत करना, शेयर भी मत करना और सब्सक्राइब तो भूल के मत करना।